हेलो दोस्तों, मैं अन्ना फार्मेसी चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। आज मैं आप सब दोस्तों को फेब्रेक्स प्लस सिरप के बारे में बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आप सब लोगों से इतनी रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी दबा दे, जिससे मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट मेडिसिन के वीडियो आप सब लोगों को जल्द से जल्द मिल जाए और इस वीडियो में दिखाने वाले सभी मेडिसिन व दवाइयाँ डॉक्टर की सलाह और प्रिस्क्रिप्शन पे ही लें। चलिए शुरू करते हैं इंट्रो के साथ। फेब्रेक्स प्लस सिरप इंडिगो रेमेडीज कंपनी में बनाई जाती है। फेब्रेक्स प्लस सिरप की MRP है 83 रुपीज़ 32 पैसा। फेब्रेक्स प्लस सिरप 60 ml और 100 ml के प्लास्टिक बॉटल पैकिंग में आती है। फेब्रेक्स प्लस सिरप एक एंटीपायरेटिक और डीकंजेशन सिरप है। फेब्रेक्स प्लस सिरप का मॉलिक्यूल कंटेंट है पैरासीटामोल 125 mg, फिनाइलफिनेरिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, क्लोरोफिनामाइन मलाटे 1 मिलीग्राम प्रति 5 ml सिरप में होता है। चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टरों का मोस्ट रिकमेंडेड सिरप फेब्रेक्स प्लस सिरप है, जो फीवर, कफ और सर्दी में यूज़ किया जाता है। फेब्रेक्स प्लस सिरप के यूजेस इस प्रकार हैं। कॉमन कोल्ड सिम्टम्स जैसे कि नोज़ ब्लॉक, रनिंग नोज, वाटरी आइज, स्नीजिंग और कंजेशन, फीवर। ये दवा थिक म्यूकोस को नरम करती है। फेब्रेक्स प्लस सिरप के डोजेस हैं 2.5 ml दिन में 3 बार बच्चों को दे सकते हैं। फेब्रेक्स प्लस सिरप के साइड इफ़ेक्ट हैं नौशिया, वॉमिटिंग, माउथ अल्सर, स्लीपीनेस, ड्राई माउथ, नेज़ल इरिटेशन और भी कोई एलर्जी रिएक्शन लगे तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखाएं। यह दवा आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर व केमिस्ट में आसानी से मिल जाएगी। ऐसे ही लेटेस्ट मेडिसिन के बारे में बताता रहूँगा, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आने पर लाइक कमेंट ज़रूर करें। पीस आउट, बाय अन्ना।